तो भारतीय मौसम दौरान भारी से बहुत भारी वर्षा जारी रहने की संभावना और अरुणाचल प्रदेश में एकादश स्थानों पर आठ अगस्त को अत्यंत भारी वर्षा जो कि इक्कीस सेंटीमीटर या उससे ज्यादा हो सकती है उसकी संभावना व्यक्त की गई है उसके अलावा हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में दस अगस्त से भारी और बहुत भारी वर्षा का एक और नया दौर शुरू होने की संभावना व्यक्त की गई है और मध्य भारत और राजस्थान में अगले चार पाँच दिनों के दौरान जो वर्षा की गतिविधि है वो कम कम ही रहने की संभावना व्यक्त की गई है अब हम देखेंगे पिछले 24 घंटों के दौरान वेदर की रिपोर्ट आई है मौसम के अवलोकनों को देखेंगे सो भारी से बहुत भारी वर्षा के साथ साथ अत्यंत भारी वर्षा जो त्रिपुरा से प्राप्त हुई है उसके अलावा भारी से बहुत भारी वर्षा की जो रिपोर्ट है वो आसाम तमिलनाडु हिमाचल प्रदेश से प्राप्त हुई है और जो भारी वर्षा की रिपोर्ट है वो उत्तराखंड ईस्ट उत्तर प्रदेश कर्नाटका सब हिमालयन पश्चिम बंगाल उड़ीसा झारखंड मरातवाड़ा और तेलंगाना से भी प्राप्त हुई है जो महत्वपूर्ण हमारे जो सिनोप्टिक सिस्टम है हमारे क्षेत्र के ऊपर फैले हुए आज ध्यान दे तो बांग्लादेश के आसपास एक अपर एयर साइक्लोनिक सर्कुलेशन भी है उसके अलावा एक पश्चिम बंगाल उससे सटे हुए उत्तरी उड़ीसा के आसपास पास एक और सर्कुलेशन है उसके अलावा जो तमिलनाडु के तट के आसपास दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी पर भी एक सर्कुलेशन बना हुआ है एक पूर्व पश्चिम ट्रप भी तटीय कर्नाटका से बंगाल की खाड़ी तक जा रहा है उसके अलावा उत्तर पूर्व असम और अरुणाचल प्रदेश के आसपास भी एक अपर एयर साइक्लोनिंग सर्कुलेशन बना हुआ है जो एक पश्चिम है वो उत्तरी पंजाब के और उसके आसपास के क्षेत्रों में एक चक्रवाती रूप मध्य क्षोभ मंडल स्थित है और उसके साथ एक ट्रफ भी है जो मध्य और ऊपरी ट्रोपोस्फेरिक लेवल में लॉन्गिट्यूड सेवेंटी डिग्री ईस्ट और थर्टी डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड के आसपास बना हुआ है अगर हम मानसून ट्रफ की बात करें तो मानसून ट्रफ की का जो पश्चिमी छोर है अपने जो समान स्थिति से है उससे उत्तर दिशा की ओर है और जो उत्तरी पूर्वी छोर है वो हिमालय के जो तलहटी है फुटहिल्स ऑफ हिमालय से गुजरते हुए अरुणाचल प्रदेश की ओर जा रहा है ये जो मानसून ट्रफ की जो स्थिति आज है वो फिरोजपुर चंडीगढ़ उससे वो पूर्व दक्षिण पूर्व होते हुए हिमालय की जो फुटहिल्स हिमालय की तलहटी से होते हुए उत्तर पूर्व अरुणाचल प्रदेश तक जा रहा है मानसून ट्रफ और इन सब के प्रभाव में अभी जो वेदर जो वार्निंग दी जा रही है दिनांक एक के लिए आज के लिए जो वार्निंग है ऑरेंज वार्निंग इशू की गई है वो उत्तर पूर्व के राज्यों के लिए दी गई है उसके साथ साथ सब हिमालयन पश्चिम बंगाल के लिए भी दी गई है जहाँ पे एकादश स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा के साथ साथ मेघ गर्जन और वज्रपात की संभावना व्यक्त की गई है उसके अलावा येलो वार्निंग जारी की गई है भारी वर्षा एकादश स्थानों के लिए साथ साथ मेघ गर्जन और वज्रपात के लिए जारी की गई है वो जारी की गई है हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड बिहार झारखंड गंगे पश्चिम बंगाल उड़ीसा तटीय आंध्र प्रदेश तेलंगाना रायलसीमा तमिलनाडु मराठवाड़ा मध्य महाराष्ट्र कोंकण और गोवा उसके साथ साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश कर्नाटक और केरला के लिए जारी की गई है और जो थंडर स्ट्रॉन्ग मेघ गर्जन और वज्रपात के लिए येलो वार्निंग जो दी गई है वो जम्मू कश्मीर के लिए दी गई है और मध्य भारत के अधिकांश क्षेत्रों के लिए दी गई है अगर हम कल की बात करें मौसम चेतावनी के लिए तो अरुणाचल प्रदेश में रेड वार्निंग जारी की गई है जहाँ पे कई स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा और एक साथ साथ एक स्थानों पर अत्यंत भारी वर्षा इक्कीस सेंटीमीटर या उससे ज्यादा अभी होने की संभावना व्यक्त की गई है रेड वार्निंग दी गुण प्रदेश के लिए उसके साथ जो ऑरेंज वार्निंग है वो बचे हुए उत्तर पूर्व के राज्यों के लिए जारी की गई है साथ साथ में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है बिहार और तमिलनाडु के लिए जहां पे एक स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा हो सकती है साथ साथ में मेघगर्जन और वज्रपात की भी चेतावनी दी गई है और भारी वर्षा के लिए और थंडर स्टॉम और लाइटनिंग में गर्जन और वज्रपात की जो चेतावनी दी गई है वो दी गई है उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश उत्तर प्रदेश झारखंड गंगे पश्चिम बंगाल सब हिमालयन पश्चिम बंगाल और सिक्किम उड़ीसा और तटीय आंध्र प्रदेश तेलंगाना रायलसीमा केरला कर्नाटका कोंकण और गोवा तट और मराठवाड़ा रीजन के लिए दी गई है और साथ साथ में गजन और वज्रपात चेतावनी है जो जम्मू कश्मीर और मध्य भारत इत्यादि क्षेत्रों में जारी रहेगी अगर हम तीसरे दिन की बात करें नौ अगस्त के लिए ऑरेंज वार्निंग केवल अरुणाचल प्रदेश के लिए दी गई है जहाँ पे एकादश स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा के साथ साथ मेघ गर्जन और वज्रपात की चेतावनी दी गई है और भारी वर्षा की जो चेतावनी है साथ साथ मेघ गर्जन वज्रपात के लिए दी गई है उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश बिहार सभी हमारे पश्चिम बंगाल और उड़ीसा और तेलंगाना रायलसीमा और तमिलनाडु के लिए एकादश स्थानों पर भारी वर्षा हो सकती है उसके साथ साथ मेघगर्जन और वज्रपात के लिए जो येलो वार्निंग है वो जम्मू कश्मीर राजस्थान होते हुए देश के अधिकांश मध्य भारत के भाग जो हैं वहाँ पर दी गई है साथ साथ पूर्वी तट के लिए भी दी गई है दिनांक चार चौथे दिन के लिए वार्निंग पर अगर हम देखें तो ये मैप के अनुसार ऑरेंज वार्निंग दी गई है अरुणाचल प्रदेश के लिए और उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में के लिए भी जहाँ पे एक आदश स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा के साथ साथ मेघ गजन और वज्रपात चेतावनी दी गई है उसके साथ साथ भारी वर्षा की चेतावनी दी गई है आसाम और मेघालय के लिए अब हिमालयन पश्चिम बंगाल और सिक्किम के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है जहाँ एक पे एकाध स्थानों पर भारी वर्षा हो सकती है उसके अलावा मध्य भारत और पूर्वी तट के कुछ एक हिस्सों में के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी मेघ गजन और वज्रपात की चेतावनी के लिए येलो वार्निंग दी गई है पांचवें दिन भी कंटिन्यू रहेगी और पांचवें दिन जो ऑरेंज अलर्ट है वो उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश अरुणाचल प्रदेश और सब हिमालयन पश्चिम बंगाल और सिक्किम के लिए जारी की गई है जहाँ पे एकादश स्थानों पर भारी से बहुत भारी वर्षा हो सकती है और भारी वर्षा की चेतावनी दी गई है हरियाणा उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ और आसाम मेघालय और नागालैंड मणिपुर मिजोरम त्रिपुरा के लिए दी गई साथ साथ अंडमान निकोबार द्वीप समूह के लिए भी येलो अलर्ट जारी किया गया है अगर छठे दिन की बात करें छठे और सातवें दिन की बात करें तो जो भारी वर्षा है एकादश स्थानों पर हो सकती है हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड उत्तर प्रदेश बिहार छत्तीसगढ़ तटीय आंध्र प्रदेश कोंकण और गोवा तट उसके साथ साथ सब हिमालयन पश्चिम बंगाल और सारे उत्तर पूर्व राज्यों में एक आदश स्थानों पर भारी वर्षा की चेतावनी के लिए सतवें दिन के लिए बारह और तेरह अगस्त के लिए चेतावनी दी गई है येलो वार्निंग और साथ साथ जम्मू कश्मीर में बारह तारीख़ को बेगजन और वज्रपात की और तेरह अगस्त को एक पे स्थानों पर भारी वर्षा के लिए भी जम्मू कश्मीर को में भी येलो वार्निंग दी गई है